ओके, गुड मॉर्निंग बच्चे. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ यूटिलिटी यस्टरडे एंड आल्सो टोटल यूटिलिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी. सो आई एम रिपीटिंग इट फॉर योर बेनिफिट. वी डिफाइन टोटल यूटिलिटी एज द टोटल अमाउंट ऑफ सेटिस्फेक्शन व्हिच ए कंज्यूमर डिराइव्स फ्रॉम द कंजम्पशन ऑफ सर्टन अमाउंट ऑफ कमोडिटी. फॉर एग्जाम्पल, If I have offered you four glasses of water here and I ask you how much total utility you got from consuming these four glasses of water. So you will do a little bit of calculation in your mind because utility is subjective. So every one of you will be doing their own calculation. Supposing a student, he thinks that he got 10 utils from the first glass, 7 from the second, 4 from the third glass of water, and only 1 util from fourth glass of water. So which means in all he got 22 utils of utility. This is his total utility, total satisfaction which a consumer gets from consuming certain amount of commodity. Nothing technical, simple concept hai bilkul hi. मैथमेटिकली टोटल यूटिलिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं? इट इज द सम टोटल ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी डिराइव्ड फ्रॉम द कंजम्पशन ऑफ गिवन यूनिट ऑफ कमोडिटी. आपने कैलकुलेट किया ना, फर्स्ट ग्लास से आपको कितनी यूटिलिटी मिली? 10. सेकंड से कितनी मिली? 7. फिर 4, फिर 1. अगर जितने भी आपने अगर nth यूनिट कंज्यूम किए हैं तो टिल nth आप उनकी हर यूनिट की मार्जिनल यूटिलिटी का सम टोटल ले लो, एग्रीगेशन ले लो, यू विल गेट टोटल यूटिलिटी. सो मैथमेटिकली टोटल यूटिलिटी इज इक्वल टू सिग्मा और समेशन एम यू. क्लियर? नाउ मार्जिनल यूटिलिटी राइट डाउन. लाइक आई एक्सप्लेन यू यस्टरडे व्हाट इज मार्जिनल यूटिलिटी, इट इज एडिशन मेड to the total utility when one more unit or an additional unit of the commodity is consumed. yani ek aur unit ki increase karne se aapki consumption mein total satisfaction mein jo increase aata hai that will be marginal utility. right now he borrowed one pen from a friend, so of course earlier he was not able to write, now with this pen he is able to write. That is, pen is giving him some utility. Let us say 6 utils. Another friend also offered him, but because he already has one pen now, so another pen offered by the friend would give him lesser utility than the first pen. ऐसे ही होगा ना, जब आपको पहले friend ने pen offer किया तो आपको supposing इससे 10 utils utility मिली. You were not able to write, now you are able to write. Immediately second friend ne offer kar diya, to aapko usse utni utility milegi? Nahi, aapke paas already ek pen hai, to additional unit aapko kam utility dega. Lekin abhi aapke paas kitne pen pade hain? 2 pade hain. Pehle ne kitne utility di? 10. Dusre ne kitni di? 18. Yani total utility kitni aa gayi? 18. My question is, how much utility you got by consuming second pen? How much addition was made to your total satisfaction when your friend gave you one more pen? 8 utils. That addition which is made to your total utility when one more unit of the commodity is consumed or additional unit is consumed is known as marginal utility. How do we calculate marginal utility mathematically? Write down. Marginal utility of nth unit is equal to total utility of nth unit minus total utility of n minus 1 units. This formula is used when units consumed, you can write it down, when units consumed change in consecutive order, change
इन कंसेक्यूटिव ऑर्डर, यानी पहले एक पानी का ग्लास पिया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, इन सबकी टोटल यूटिलिटी अगर आपके पास है, यानी यूनिट्स कंज्यूम्ड दे आर चेंजिंग इन कंसेक्यूटिव ऑर्डर, इन दैट केस हाउ डू वी कैलकुलेट मार्जिनल यूटिलिटी? जिस भी यूनिट की आपने यूटिलिटी निकालनी है उसकी उतनों यूनिट्स की टोटल यूटिलिटी से उसकी प्रीसीडिंग यानी एन माइनस वन यूनिट्स की टोटल यूटिलिटी को माइनस कर। फॉर एग्जाम्पल, यू हैड फोर ग्लासेस ऑफ वॉटर। आई एम आस्किंग यू हाउ मच यूटिलिटी यू गॉट फ्रॉम थर्ड ग्लास ऑफ वॉटर। ठीक है, सो विच मीन्स यू हैव टू कैलकुलेट मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ थर्ड ग्लास। दैट विल बी इक्वल टू टोटल यूटिलिटी ऑफ थ्री ग्लासेस ऑफ वॉटर माइनस टोटल यूटिलिटी ऑफ थ्री माइनस वन टू ग्लासेस ऑफ वॉटर। तो आपको थ्री ग्लासेस से कितनी मिली थी? टेन, सेवन, फोर, ट्वेंटी वन मिली थी, 21 मिली थी थ्री ग्लासेस से। और टू से कितनी मिली थी? 17 मिली थी। तो इसका मतलब थर्ड ग्लास ऑफ वॉटर वुड हैव गिवन यू यूटिलिटी, मार्जिनल यूटिलिटी इक्वल टू 4। क्लियर? सो दिस इज यूज्ड व्हेन द यूनिट्स ऑफ कंजम्पशन दे चेंज इन कंसेक्यूटिव ऑर्डर। द सेकेंड फॉर्मूला इज, राइट डाउन, एम यू एन इक्वल्स डेल्टा टी यू। डेल्टा का मतलब क्या होता है? चेंज। डेल्टा मीन्स चेंज, टोटल चेंज इन टोटल यूटिलिटी ऑफ कमोडिटी एक्स ओवर डेल्टा एक्स। डेल्टा एक्स मीन्स चेंज इन द कंजम्पशन ऑफ एक्स, चेंज इन द कंजम्पशन ऑफ एक्स। This is used when units do not change in consecutive order. यानी अगर आपके पास डेटा है कि दो ग्लासेस पानी से आपको यूटिलिटी मिली 17, चार ग्लासेस से आपको मिली 21, तो उस केस में आपको कितनी मार्जिनल यूटिलिटी क्या है उसके लिए आपको चेंज इन टोटल यूटिलिटी, हाउ मच इज द चेंज? 21 माइनस 4, हाउ मच इज चेंज इन कंजम्पशन? 4 माइनस 2, 2। तो कितनी मार्जिनल यूटिलिटी मिली? 2। ठीक है, कंजेक्यूटिव में तो ये फॉर्मूला, कंजेक्यूटिव में नहीं है तो ये फॉर्मूला। ठीक है, ऑल राइट, नेक्स्ट बेटा, क्लियर हो गया व्हाट इज मार्जिनल यूटिलिटी, व्हाट इज टोटल यूटिलिटी। नेक्स्ट, रिलेशनशिप बिटवीन टोटल यूटिलिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी। रिलेशनशिप बिटवीन टोटल यूटिलिटी एंड marginal utility, the relationship between total utility and marginal utility can be explained with the help of following table or schedule and diagram. So let us say you consumed first glass of water, you get utility equal to 10 utils. दोनों ही utils में है, यहां पर मैं bracket में लिख रही हूं। Then I offered you another glass of water. This second glass of water offered you utility equals 8. जैसे इसको second pen कम utility दे रहा है, आपने भी कल मेरे को बताया कि मैम सेकेंड ग्लास ऑफ वाटर विल गिव मी लेसर यूटिलिटी, थर्ड विल गिव
Yes, sir. Okay. Am I audible, bete? Okay. Four unit still less, sir. It's a hypothetical data, imaginary data है, ठीक है? आप कोई भी अपना data use कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान में क्या रखना है? कि marginal utility should keep on falling, ठीक है? But सबसे easy वाले मैं आपको दूंगी यहाँ पे, so data change करके लिखने से आपको ये लगे कि मैम को लगेगा कि मैंने अलग बुक्स रेफर की हैं या मैंने अपने दिमाग यूज की है, मेक्स नो डिफरेंस. डेटा यू कैन यूज सेम, ठीक है? जितना जो इजीएस्ट डेटा है, जिससे कंसेप्ट क्लैरिटी जल्दी आती है, वो वाला डेटा पकड़ो. फाइव फिफ्थ ग्लास ऑफ वाटर लिया, और कम हो जाएगी. सिक्स लिया, जीरो हो गई, बस पेट भर गया, ब्लोटिंग होनी शुरू हो गई. सेवंथ जबरदस्ती पिला दिया किसी ने, वॉमिट आने लग जाएगी, यानी इट विल गिव यू नेगेटिव यूटिलिटी, ठीक है? ये क्योंकि एडिशनल यूनिट की है, तो ये क्या हुई? मार्जिनल यूटिलिटी. नाउ वी आर टू डिराइव टोटल यूटिलिटी. हाउ कैन वी कैलकुलेट टोटल यूटिलिटी? एक पानी के ग्लास से कितनी मिली? 10. दो से 10 प्लस 8, 18. क्लियर है बेटे? 18 प्लस 6, 30 प्लस 0, 30 माइनस 2, 28. ठीक है? अगर आपको टोटल यूटिलिटी हो और मार्जिनल यूटिलिटी निकालना है तो भी निकाल सकते हैं. लेट अस से मैंने आपको ये डाटा लिख दिया, अब मार्जिनल यूटिलिटी फाइंड आउट करो. फर्स्ट की क्या रहेगी? 10. सेकंड की 18 माइनस 10, देन 24 माइनस 18, एंड सो ऑन. ठीक है? नाउ वी वांट टू सी द रिलेशनशिप बिटवीन दीज टू कॉन्सेप्ट्स. यू टेल मी, एज लॉन्ग एज द एडिशनल ग्लास ऑफ वाटर इज गिविंग यू सर्टन अमाउंट ऑफ यूटिलिटी. ऑब्वियसली पानी का ग्लास जैसे जैसे कंजम्पशन बढ़ाते जा रहे हो, उससे मिलने वाली यूटिलिटी कम होती जा रही है, लेकिन यूटिलिटी मिल तो रही है. इट इज गिविंग यू सम यूटिलिटी एट लीस्ट, विच मीन्स मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव. कुछ दे रही है मतलब पॉजिटिव हो गया ना, पॉजिटिव नंबर ही हुआ बेटे. अगर कुछ नहीं मिलता तो जीरो है, कुछ मिल रहा है तो पॉजिटिव है, कुछ जा रहा है तो नेगेटिव है. जब तक एडिशनल ग्लास ऑफ वाटर आपको कुछ ना कुछ यूटिलिटी दे रहा है, यानी आपकी पॉजिटिव यूटिलिटी मिल रही है, तब तक आपकी टोटल यूटिलिटी का बिहेवियर क्या होगा? जस्ट गिव इट अ थिंकिंग, कुछ मत देखो, सिर्फ सोचो कि जैसे जैसे हमें एडिशनल पानी का ग्लास मिलता जा रहा है और उससे हमें यूटिलिटी मिल रही है, पॉजिटिव यूटिलिटी है, तो हमारी टोटल यूटिलिटी कैसे चेंज होगी? एनीवन फ्रॉम दिस साइड, योर टोटल यूटिलिटी इंक्रीज होगी. योर टोटल यूटिलिटी विल इंक्रीज. क्यों? क्योंकि एडिशनल यूनिट से आपको पॉजिटिव यूटिलिटी मिल रही है, तो जब तक वो पॉजिटिव टर्म को आप ऐड करते जाओगे तो ऑब्वियसली आपकी टोटल यूटिलिटी बढ़ेगी या नहीं? ठीक है, जब तक मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव है तब तक टोटल यूटिलिटी इंक्रीज होगी. ऑन द अदर हैंड, कल भी जब मैंने आपसे डिस्कस किया, मैंने कहा सिक्स्थ ग्लास ऑफ वाटर, आपने कहा बस मैम और नहीं, इससे यूटिलिटी नहीं बढ़ेगी, अब बस हो गई. यानी सिक्स्थ ग्लास ऑफ वाटर ने आपको कितनी यूटिलिटी दी? जीरो. तो अब आपकी टोटल यूटिलिटी पे क्या असर पड़ेगा? इट विल रिमेन सेम, कॉन्स्टेंट, मैक्सिमम हो जाएगी, रुक जाएगी वहां के, इससे ज्यादा टोटल यूटिलिटी नहीं बढ़ेगी. गॉट इट?
इसके बाद भी एक एक्स्ट्रा ग्लास ऑफ वाटर पिला दिया जबरदस्ती, आपकी यूटिलिटी क्या हो गई? कम हुई? यहां पर भी तो कम हो रही है, नेगेटिव होगी ना, नेगेटिव बोलो, कम नहीं हुई, क्या हुई? नेगेटिव हुई। यहां तक कम हो रही है, यहां पर ये नेगेटिव, तो टोटल यूटिलिटी पे क्या असर पड़ेगा? डिक्रीज हो जाएगा, टोटल यूटिलिटी विल स्टार्ट डिक्रीज। सो ये तीन पॉइंट रिलेशनशिप के आपने मुझे खुद ही बता दिए। सो लॉन्ग एज मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, देखो यहां पे, सो लॉन्ग एज टोटल मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, टोटल यूटिलिटी इंक्रीजेस, टोटल यूटिलिटी इंक्रीजेस। सी फ्रॉम दिस टेबल, टिल 5 यूनिट्स ऑफ द कमोडिटी आर कंज्यूम्ड, मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, एज ए रिजल्ट टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग। यस, व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी जीरो, टोटल यूटिलिटी बिकम्स मैक्सिमम, कॉन्स्टेंट, कैन नॉट बी इंक्रीज्ड फर्दर। अब मैं जितने मर्जी पानी के ग्लास आपको पिलाती जाऊं, अब उससे आपकी टोटल यूटिलिटी नहीं बढ़ेगी। गवर्नमेंट कहती है 2 डोजेस से आप में एंटीबॉडीज आ जाएंगी, जो तब तीसरी डोज देंगे तो एंटीबॉडीज उतनी ही रहेंगी, नहीं बढ़ेंगी, बढ़गी जितनी बढ़नी थी, चौथी दे दी, हो सकता है तबीयत खराब हो जाए, टोटल यूटिलिटी कम होने लग जाए। कोई भी एग्जाम्पल ले लो, गॉट इट? सो इसी तरह जब 7th ग्लास ऑफ वाटर यू हैड, इट गेव यू नेगेटिव यूटिलिटी। सो व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी बिकम्स नेगेटिव, टोटल यूटिलिटी स्टार्ट्स डिक्लाइनिंग। ये तीन पॉइंट रिलेशनशिप के हैं। अगर आपने टेबल लिख ली है तो आप ये रिलेशनशिप नीचे लिख सकते हैं। द फॉलोइंग रिलेशनशिप, यस, हाँ बनाना है, पहले इसकी एक्सप्लेनेशन लिख लो बेटे, इतनी फास्ट नहीं चल सकते, बच्चों को नहीं समझ में आता इतनी जल्दी जल्दी, ठीक है? फॉलोइंग पॉइंट्स ऑफ रिलेशनशिप कैन बी ऑब्जर्व्ड फ्रॉम द अबव टेबल। नंबर 1, एज लॉन्ग एज मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, एज लॉन्ग एज, बेटे जो घर बैठे हैं ये भी लिखेंगे बेटे, सब डायग्राम भी बनाना है, ठीक है? एज लॉन्ग एज मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, टोटल यूटिलिटी इंक्रीजेस। ये पहला पॉइंट है रिलेशनशिप का। आप चाहो तो टेबल में से देख लो, लिख सकते हो साथ में। सुयश, यू आर राइटिंग, पहला पॉइंट लिख लिया? ओके, राइट। उसके बाद लिखिए, इट इज क्लियर फ्रॉम द अबव टेबल, इट इज क्लियर फ्रॉम द अबव टेबल दैट टिल 5 यूनिट्स ऑफ द कमोडिटी आर कंज्यूम्ड, टिल 5 यूनिट्स ऑफ द कमोडिटी आर कंज्यूम्ड, मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव, एज अ रिजल्ट टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग, एज अ रिजल्ट टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग। सेकेंड लिखेंगे, व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी इज जीरो, टी यू
is maximum and constant. TU is maximum and constant. बता दिया मैंने पहले ही, जब एडिशनल यूनिट आपको बिल्कुल भी यूटिलिटी नहीं देगा, जीरो यूटिलिटी देगा, तो टोटल यूटिलिटी में कोई इंक्रीज नहीं आ सकता, वो मैक्सिमम हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी, रुक जाएगी, इसके बाद वो बढ़ नहीं सकती. ठीक है, इट इज क्लियर फ्रॉम द टेबल या फ्रॉम द टेबल, फ्रॉम द टेबल इट कैन बी ऑब्जर्व दैट, from the table it can be observed that when sixth unit of commodity is consumed, MU becomes zero and TU becomes constant. TU becomes constant. Third, when MU is negative, TU falls. Total utility girni shuru ho jayegi. When MU is negative, total utility falls. From the table, when seventh unit of the commodity is consumed, when seventh unit of the commodity is consumed, MU is negative and TU starts falling. ठीक है. Now this relationship bete we can also show with the help of diagram. So I would say this is the first diagram of 11th class you are going to make. So listen to the instructions carefully. Bete do axes hoti hain, x axis y axis. Theek hai, ab yahan par x axis par hum lenge units of commodity. क्या लेंगे? यूनिट्स ऑफ कमोडिटी. वाई एक्सिस पर मार्जिनल यूटिलिटी. तो टोटल यूटिलिटी किस पे लेंगे? तो वी विल मेक टू ग्राफ, वन यूनिट्स ऑफ कमोडिटी एमयू, यूनिट्स ऑफ कमोडिटी टी. और क्योंकि हमें रिलेशनशिप बतानी है दोनों में, तो हम ये ग्राफ साइमल्टेनियसली बनाएंगे, ऊपर नीचे. कई स्टूडेंट्स के पास स्पेस कम होगी तो वो क्या करते हैं, एक इस पेज पे बना लिया, अगला नेक्स्ट पेज पे. ऐसे नहीं करना. जब हमें रिलेशनशिप बतानी है तो हमें साइमल्टेनियस डायग्राम बनाने पड़ेंगे. ठीक है, तो सबसे पहले हम ऐसे करते हैं, एक्सिस बना लेते हैं, ये हमारा पार्ट ए है डायग्राम का, ये पार्ट बी है, ये हमारी एक्स एक्सिस है. सबसे पहले जरूरी होता है एक्सिस की लेबलिंग करना. अगर एक्सिस की लेबलिंग नहीं हुई हुई आपके मार्क्स डिडक्ट होते हैं. एक्स एक्स लेबलिंग मतलब व्हाट हैव यू टेकन ऑन एक्स एक्सिस, व्हाट हैव यू टेकन ऑन वाई एक्सिस. यूनिट्स ऑफ कमोडिटी एक्स आपने एक्स एक्सिस पर लिया दोनों. इधर हम ले लेते हैं टोटल यूटिलिटी, इधर हम ले लेते हैं मार्जिनल यूटिलिटी वाई एक्सिस. ए के वाई एक्सिस पर टोटल यूटिलिटी. अब क्या हुआ बेटे, लिख लो साथ साथ बनाओ.
सेवन कमोडिटीज है हमारी, तो सेवन वन वन सेंटीमीटर का गैप छोड़ दो, सेवन यूनिट्स हो गए। इसी के नीचे मैंने कहा साइमल्टेनियस बनाना है, तो सेम आपके पास स्केल होगा, अगर वन वन सेंटीमीटर लिया है, मेरे पास नहीं है तो मैं इसके कॉरेस्पॉन्डिंग इसके पैरेलल पॉइंट ड्रॉ कर रही हूं, ठीक है। नंबरिंग कर देंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। अभी आपकी लाइंड पेज है, लाइंड पेज है ना आप सबका, तो हमने इधर टोटल यूटिलिटी लेना है। स्केल देखो क्या लेंगे टोटल यूटिलिटी का, स्केल पता है, मल्टीपल्स किसके लेने हैं, फोर का स्केल ले लें, फोर 32 तक आ जाएगा, फोर का स्केल ले लेते हैं। फोर बेटे जिसका स्केल लेना है ना उसका टेबल लिखना है, समझ में आया, टेबल में कभी मिस नहीं ना करते। फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर ट्वेंटी एट थर्टी टू, लिख लिया। मार्जिनल यूटिलिटी में क्या स्केल है, टू के मल्टीपल्स हैं, टू का टेबल लिख दो, टू फोर सिक्स एट टेन, और क्योंकि माइनस टू भी है तो वाई डैश तक चले जाओ, माइनस टू भी कर दो, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी ड्रॉइंग टोटल यूटिलिटी कर्व। जब हम टोटल यूटिलिटी के वैल्यूज को डायग्राम पे बनाएंगे तो हमारे पास एक कर्व आ जाएगा, उसको क्या कहेंगे, टोटल यूटिलिटी कर्व। जब वन यूनिट कंज्यूम किया तो टोटल यूटिलिटी, ये वन ये टेन, एट और ट्वेल्व के बीच में पॉइंट लगा लो। टू यूनिट्स एटीन, टू एटीन, थ्री ट्वेंटी फोर, ओके, यू नो हाउ टू मेक अ ग्राफ, सो बाय टुमारो आप ये कंप्लीट करके आना, फिर हम आगे इसकी रिलेशनशिप डिस्कस करेंगे। दैट्स ऑल फॉर टुडे।